Thank you.
क्या बात है, क्या बात है। जी नमस्कार, नमस्कार। जी नमस्ते। कैसे हो उदो भाई? बस बापू जी का बिल्कुल आशीर्वाद, आप लोगों का सब प्यार है, आपका शुभ आशीर्वाद है और मुझे बहुत खुशी हो गई। बहुत बहुत आज का दिन मेरे लिए बहुत इम्पोर्टेंट है कि ऐसे एक बड़े पखावजी थे, इनकी जो चल रही है तो इनकी यहाँ मुझे सेवा करने का मौका मिला है। बलदीप जी भाई, मैं बहुत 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 धन्यवाद समझता हूँ मुझे कि ऐसे यहाँ पवित्र इस माहौल में मुझे सेवा करने का मौका मिला है। जी बोलिए। और दोस्तों, आप सबको नमस्कार, सलाम अलैकुम, वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह, सत करतार, ए वेरी गुड डे टू ऑल ऑफ यू, वेदर यू आर हैविंग ए गुड इवनिंग और ए गुड मॉर्निंग और ए गुड आफ्टरनून, वेर एवर यू आर, माई ग्रीटिंग्स टू यू ऑल। उदो भाई शिंदे, आई एम इन कन्वर्सेशन विद टुडे फॉर द सेकेंड एपिसोड ऑफ द सेकेंड सीजन ऑफ द यार नाथ वर्चुअल बैठक सीरीज। उदो भाई वॉज मैंशनिंग अबाउट वॉट आई शेयर विद हिम दैट गुरु तेग बहादुर अंटू हुम हुज 400th बर्थ एनिवर्सरी वी आर सेलिब्रेटिंग, वी आर मार्किंग विद दिस बैठक सीरीज, ही वॉज एन एक्स्ट्रॉर्डनरी पखावज प्लेयर हिमसेल्फ। So, me and Uddhav Bhai had a conversation yesterday, and he was very pleased that, you know, that's what he was referring to when he was very humbly mentioning that it's a great opportunity for both for him and for me as well. I'm the servant of the school of that Guru Tegh Bahadur belonged to and formed along with his Pakhawaj maestro Rabbabi Pai Babak. Who was martyred fighting for his guru, the sixth guru, Guru Hargobind. And Bhai Babak was the first Pakhawaj player of the Golden Temple. Swaran Mandir ke pehle Pakhawaji the Bhai Babak, jo jinse bachpan mein Baba Tyagmal ki avastha mein, Guru Tegh Bahadur ki avastha se pehle jab shishya the, to Bhai Babak Rababi se unhone Pakhawaj seekhi, jo Swaran Mandir ke pehle Pakhawaji the. So, I welcome you all to the second, as I mentioned, this is the 163rd Mela of the ongoing Gyananath Virtual Baithak series. Before I continue my conversation, I thought it's important that I share a little note about Pandit Udhav Shinde, Pegaonkar. I was actually very close to his father. Padma Shri awardee Pandit Shankar Rao Shinde Bua Apegaonkar, and I visited, there are many anecdotes about me in the 90s doing research, because he also belonged to the Kadau Singh school, which is an offshoot of our school, the school that I belong to. Baba Maiya Singh taught Bhavani Singh, who then taught Kadau Singh, and then my grand teacher, Mere Dada Ustad, Ustad Harnam Singh, who was at the Jammu court. After the death of Ustad by Poop Singh, the eldest son of Baba Maiya Singh, who was granted an estate, he was so extraordinary in the entire Asiatic region, there was no Pakhawaj player like him, and he was granted a massive estate, and he was a lord, of course. His father, Bhai Mansa Singh, was a Nai of Maharaja Ranjit Singh, the personal hygienist who would tend to his, personal care. And Maiya Singh was a child who was given the scholarship of a rupee a day at that time, which was about 30 rupees a month, to study with the two grand elders of the Darbar Sahib, Amritsar. And then he eventually, also taught Lala Bhavani Das and many others, and Kadau Singh studied with Bhavani Das, who was Bhavani Singh, then he became Bhavani Das after he took sannyas. And so that was the relationship where I was researching with, I was trying to find the families of Shambhu Singh, Parbat Singh and Baba Harnam Singh, my Dada Guru, who studied together with Ustad
अपने लाला कदौ सिंह. And so in that search, I of course was met with I was introduced, and I met during my researches Udhav Bhai's father. And one thing about Udhav Bhai, आपको शायद याद होगा कि आपके पिताजी जब मैं वाणी पढ़ता था रोज, वो वैराग समाधि लगा के वैराग में होते थे. He used to enjoy जब मैं गुरुवाणी पढ़ता था. He used to really enjoy it, me doing the part, reading the bani. At times he would be very happy, and kai pade Guru Tegh Bahadur ji ke wo sunte the jab main gaya wahan Aurangabad MGM jahan gurukul tha, wahan bhi woh se purani rachnayein sunte the. So a few things about Udhav Bhai, that he of course had say joining from Ambejogai, which is a government, the government of Maharashtra, worked with his father to set up a gurukul, many gurukuls. In fact, the one at with MGM College was also set up because of Shinde Bua, at his insistence that we need to have the Vidya Pranalis and so on and so forth honored, and not just honored but studied with. So that was very, very important. And he's joining from Ambejogai, which is a gurukul which Pandit Udhav Shinde Bhai heads, and many it's quite a fantastic place. So many youngsters have benefited from that. Anyway, allow me to share a couple of a small note about him. Pandit Udhav Babu Shankar Babu Apegaonkar is an exponent of the Pakhavaj. He trained under his father, Padma Shri awardee Pandit Shankar Rao Shinde Bua Apegaonkar, also completing a degree in arts. Following his father's work, Apegaonkar popularized the Pakhavaj in Apegaon, Ambejogai, Marathwada and Maharashtra, also performing throughout India, and of course he's traveled very widely around the world. In 2003 he founded the government music gurukul in Ambejogai, and he has accompanied dance, many exponents of Dagurvani, and participated in fusion projects such as Kale Mandiela with Julie Rust, a Belgian opera singer, also collaborating with African and Western instrumentalists. Udhav Rao Apegaonkar has lectured globally on Pakhavaj pedagogy, at the University of Paris, Oxford, and the University of Berlin. In 2016, he organized the All India Mridang Convention, featuring a record 9,000 Pakhavajis. His many awards include the Government of Maharashtra's Cultural Award. Dosto, mere pyar waleo, mere naal nafrat karn waleo, darindeo, parindeo, shaitano, dein to ji ayano. मैं दो अक्षर इंट्रोडक्शन दे उदा और शिंदे होना बारे सांझे कर लवा. पंडित शंकर राव शिंदे बु आपे गाँव कर पद्मश्री वॉडी दे सुपुत्र हंगे और अंबाजोगाई जिथे एक गुरुकुल महाराष्ट्र सरकार दे नाल 2003 दे विच शुरू कीता होया जो हेड कर देने उत्थों आज जुड़ रहे ने आप सारिया दे नाल वड्डे पखाव जी ने वतन दे या दुनिया दे कह लो ਉਹ ਇੱਕੋ ਗੱਲ ਹੈ ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸਿੱਖਿਆ ਜਿਹੜੀ ਆਪਣੇ ਪਿਤਾ ਕੋਲੋਂ ਹੋਈ ਸ਼ਿੰਦੇ ਬੂਆ ਕੋਲੋਂ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਡਿਗਰੀ ਆਰਟਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕੀਤੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਔਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ 'ਚ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਫਿਰ ਪਖਾਵਤ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਆਪੇ ਗਾਓਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਨਹੀਂ ਅੰਬਾਜੋਗਾਈ ਮਰਾਠਵਾੜਾ ਮਹਾਰਾਸ਼ਟਰਾ ਔਰ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣਾ ਜਿਹੜਾ ਫਨ ਹੈਗਾ ਜਿਹੜੀ ਵਿੱਦਿਆ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਸੀਬ ਹੋਈ ਆਪਣੇ ਪਿਤਾ ਜੀ ਔਰ ਉਸਤਾਦ ਕੋਲੋਂ ਪਿਤਾ ਉਸਤਾਦ ਕੋਲੋਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਂਝੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਨ੍ਰਿਤ ਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਵਜਾਇਆ ਅਤੇ ਡਾਗਰਵਾਣੀ ਦੇ ਕਈ ਜਿਹੜੇ ਫਨਕਾਰ ਹਨਗੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਵਜਾਇਆ ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਫਿਰ ਫਿਊਜ਼ਨ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟਸ ਵੀ ਕੀਤੇ ਨੇ ਖੇਲ ਮੰਡੀਏਲਾ ਜੂਲੀ ਰਸ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਬੈਲਜੀਅਮ ਦਾ ਇੱਕ ਵੱਡਾ ਓਪਰਾ ਸਿੰਗਰ ਹੈਗਾ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਹੈ ਫਿਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਅਫਰੀਕਾ ਦੇ ਅਤੇ ਪੱਛਮੀ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਵੱਡੇ ਲੈ ਵਜਾਉਣ ਵਾਲੇ ਨੇ ਲੈ ਦੇ ਉਸਤਾਦ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਈ ਕੰਮ ਕੀਤੇ ਨੇ ਔਰ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪਖਾਵਜ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਸੰਥਿਆ ਵਿਧੀ ਹੈ ਜਾਂ ਤਾਲੀਮਾਤੀ ਸਿਲਸਿਲਾ ਹੈ ਪੈਡਾਗੋਜੀਕਲ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਹੈ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪੜ੍ਹਾਇਆ ਹੈਗਾ ਇਹ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਆਫ ਪੈਰਿਸ 'ਚ ਪੜ੍ਹਾ ਚੁੱਕੇ ਨੇ
ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी थे, यूनिवर्सिटी ऑफ बर्लिन विच भी इन्होंने अपने टॉक्स से लैक्चर्स से सिखाया दिती है। 2016 में इन्होंने एक वड्डा कार्ज किया, 9000 पखावजी जड़े ने इकट्ठे किए सी, ऑल इंडिया मृदंग कन्वेंशन की सी इन्होंने, और इन्हों महाराष्ट्र की सरकार का जोड़ा कल्चरल अवार्ड हैगा वो भी इन्हों अर्पण किया होया। सो आओ आप गल करते हैं शंकर और शिंदे बुआ आप गांवकर के बेटे जिन्होंने शिंदे बापू सारे जने कहते होंगे सन, उन्होंने सपुत्र पंडित उधव शिंदे उन्होंने नाम। सो उधव भाई माफ़ी चाहता हूँ, ये रस्मी रिवायत होती है शुरू में थोड़ी सी निंदा कर लेनी चाहिए जी। मैंने कहा शुरू में थोड़ी थोड़ी निंदा कर लेनी चाहिए। बिल्कुल जी। और मुझे बड़ी खुशी है, मुझे याद है कि जब आपके पिताजी के 50 साल हुए थे तो आपके माताजी बताते थे और पिताजी दोनों इकट्ठे बैठ के मुझे एक बार बता रहे थे कि अरे माताजी ने शिकायत की वजह से बताया था मेरे को कि इतनी फसल वगैरह नहीं उगी थी, खेत आपके तो खेत बड़े हैं, ज़मीन है, और मैंने तो देखा है फसल उगती और कटती मैंने आपके गांव में देखी है। तो वो कहने लगे कि अकाल पड़ा हुआ था, मंदा हाल था, तो मुझे बड़ी खुशी हुई कि ये तो आपके पिताजी के बारे में, शिंदे बाबू के बारे में, कि ये तो परवाह नहीं करते पैसे की, अपनी जेब में दो पैसे होंगे कोई गरीब मिलेगा उसको दे देंगे, अपने ये नहीं याद होता कि घर में भी पैसे देने हैं। तो कहने लगे कि मुझे बड़ी खुशी हुई कि खबर आई कि 50 साल हो गए और 50 साल पे ना हर साल के 1000 रुपए की थैली, 50,000 रुपए की थैली जो है उनको समर्पित होगी। तो वो उन्होंने ली, हाथ लगाई और उसी संस्था को दे दी कि इससे आप ना इसको इंस्टीट्यूशन बनाइए। तो सारा पैसा उनको दे दिया कि ये इंस्टीट्यूशन यहाँ बनाइए, विद्या सिखाइए बच्चों को, कला के बारे में, अच्छे डॉक्टर बनेंगे, अच्छे इंजीनियर बनेंगे, अच्छे पुलिस वाले, अच्छे सियासतदान, अच्छे कॉर्पोरेट लोग बनेंगे अगर वो संगीत और कला और नृत्य में वादन में अगर उनको साक्षर होंगे। तो वो कहे कि आपके तुम्हारे पैर में तो चप्पल नहीं थी उस वक्त, मतलब ये हाल था कि नंगे भरी गए थे, तो सोचा कि मैं तो खरीद के लाऊंगी कोई चप्पल वगैरह, कोई घर में आएंगे गांव में कुछ सबको बांटूंगी मैं खाना वगैरह सबको, सब बंदा हाल तक कहेंगे, एक भी पैसा नहीं था और पैदल चल के आ गए कि किराए बस का किराया नहीं था, इतनी हालत, मतलब ये आंखें भर जाती हैं यार कि कैसे बड़े लोग हुए हैं, मोहब्बत क्या होती है इनसे पता लगता है कि इत्तेफाक क्या होता है। हम तो सब लिफाफेबाजी करते हैं सब लोग, अरे लव होना चाहिए, कंपैशन चाहिए, अरे शिंदे बुआ के साथ चार कदम चल के देखते पता लगता क्या होता है इश्क, क्या होता है मिट्टी से, है लोगों से, गरीबों से क्या होता है, उसमें संत नामदेव, संत ज्ञानेश्वर, कबीर जी की, गुरु नानक की जो शिक्षा है उनमें खिलती दिखती थी जब चलते थे। क्या लोग हुए हैं, और मुझे मुबारक है आपको भी कि कितने बड़े यू नो कितनी बड़ी रूहों की औलाद हो तुम्हें, कितना बड़ा सौभाग्य है। क्या कहूँ मैं, बड़ा याद करता हूँ, मेरे साथ तो बहुत प्यार था, मैंने कई तस्वीरें खींची उनकी, कई कभी कभी देख लेता हूँ मैं। क्या बात है। और एक और मुझे याद आ रही है बात, याद है जब हम तुम्हारे गांव आया तो शिंदे बुआ नहीं थे, तो मैंने पूछा गांव में आकर उधव भाई से कि अरे कहाँ हैं बापू, कहाँ हैं, उनसे तो गपशप करनी है, मैं आया हूँ इतने दिनों के लिए, वो तो कहाँ हैं, कहें कि वो तो यू नो किसी को ज़रूरत थी, किसी का काम था, किसी पॉलिटिशियन को, गृह मंत्री या कोई SB चौहान वगैरह सब उनके मुरीद थे, तो वो कहने लगे कि वो तो किसी का काम, कोई मजबूरी थी तो वो काम करवाने गए हैं, किसी बड़े अफसर को कहना होगा, कोई समस्या थी। मैंने कहा अच्छा, एक दिन गुजरा, दूसरा दिन मैंने कहा अरे क्या हो गया, कहाँ है, तो उधव भाई कहने लगे कि वो फलाने गाँव में है, पता लगा, अभी फ़ोन किया मैंने कि फलाने गाँव में है, तो मैंने कहा चलते हैं, हम ही क्यों ना चलें, तो कहें कि अच्छा चलें, तो इन्होंने किसी अपने दोस्त का मोटरसाइकिल लिया। तो मैंने तो इनको नहीं मालूम था कि मैं
पायलट आदमी हूं तो मैं तो बड़ा मतलब जैसे जुनून में चढ़ के मोटरसाइकिल क्या है वो मैं बहुत हंसता खेलता मैं कच्चे रस्तों में से जा रहा था ये कहें कि अरे इतनी तेज मत चलाओ यहाँ पे, मैंने कहा मजा आ रहा है अच्छा वातावरण है। सो हम लड़ते झगड़ते गांव में पहुंचे एक तो पता किया कि कहाँ है बापू, कहें कि वो तो कल यहाँ से वो फलाने गांव चले गए। तो हमें आई थिंक एक दिन पूरा लगा एक गांव से अगले गांव से अगले गांव से अगले गांव से चलते आखिरी में जहाँ पहुंचे वहाँ भी नहीं थे वो, कहें कि किसी का काम करवाने गए। तो ये उनकी फितरत थी, मतलब इतना बड़ा पखावजी हो, ध्रुपदिया हो, विद्वान हो, ज्ञानी पुरुष हो, वो लोकाई की सेवा करते गांव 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 से गांव, वहां पे कोई और आ गया कहे कि मेरी भी समस्या है मेरी भी समस्या है, कहें कि चलो, ये नहीं कि हाँ करूंगा किसी को, पुराना जमाना था वहां तो आप जाना पड़ता था जिस अफसर के पास जिस पॉलिटिशियन के पास जिसकी भी जिसका किसी का कान कान खींचना है तो वो खींच देते थे, किसी पे डांग चलानी है वो चला देते थे, किसी से प्यार से बात करनी है वो कर लेते थे, मस्त बोला थे। तो उधर भाई उनकी याद कर रहे हैं हम शिंदे बुआ की, क्या बात है, वाह वाह वाह। और सुनाइए आपने शुरू में जो बजाया, खैर आप कुछ अपना कोई आप कुछ कहना चाहते हैं आप उनकी याद में, इससे पहले कि आगे चलें आप जरूर कुछ अपने वचन सबसे साझे करें। जी, और एक बार सबको प्रणाम नमस्ते। और भाई जी मुझे पहले बहुत खुशी हो रही, अब जो पखावज देख रहे हैं ना, ये जब मैं दिल्ली में आया था तो मुझे आपने पखावज गिफ्ट किया था, अभी आपके सामने वो पखावज आया। ये दरअसल शिंदे आपके पिताजी के लिए था ये, बिल्कुल बिल्कुल। हाँ जी बिल्कुल, उन्होंने चाहा कि वो बड़ा वाला, क्योंकि मेरे पास बड़ा पखावज था, गुरु तेग बहादुर जी का जो पखावज का साइज है उसके मुताबिक था। अच्छा ये वो वाला है क्या, वाह वाह वाह। बिल्कुल या वाह। तो थोड़ा भूतकाल में चलते हैं हम लोग। मेरी पखावज की ये चौथी पीढ़ी है। मेरे पिताजी के ग्रैंडफादर, उन्होंने पहले पखावज बजाया, पहले पखावज, क्योंकि आपको पता है जब पखावज की या मृदंग की बात चलती है तो महाराष्ट्र में एक वारकरी संप्रदाय एक बहुत एक धार्मिक एक ऐसा ये है, बहुत बड़ा ग्रुप है वारकरी, और कम से कम उनकी परंपरा 700, 800 या 900 साल की परंपरा है, जिसे 9 साल से ये पखावज चलते आ रहे। लेकिन वो खाली भजन में, वारकरी संप्रदाय में जो आपने तो सुना भी तो नाम लिया, जो कि संत ज्ञानेश्वर, संत नामदेव, संत तुकोबा राय, तो इनकी ये परंपरा है। तो बापूजी के ग्रैंडफादर उन्होंने पहले वारकरी संप्रदाय की दीक्षा ले ली, अच्छा, और तब से पखावज पहले बज गया। उसके बाद बापूजी के पिताजी जिनका नाम था मारुतराव शिंदे और बापूजी के ग्रैंडफादर का नाम था तुलजाराम शिंदे, फिर तो मारुतराव शिंदे बापूजी के पिताजी थे, तो उनकी पूरी जिंदगी पखावज बजाने में गई, लेकिन वो भी पूरा वारकरी संप्रदाय का बजाते थे। लेकिन फिर बापूजी बचपन से बजाने लगे हो, फिर मेरे ग्रैंडफादर ने देखा कि यार इनमें तो बहुत कुछ है पखावज के लिए, तो उन्होंने उन्हीं के जमाने में वेंकट स्वामी महाराज बोल के वारकर संप्रदाय के बहुत बड़ा अधिष्ठान था, क्योंकि आज महाराष्ट्र में वारकरी संप्रदाय में जितना भी पखावज बज रही है, जितना अभंग गाना हो रहा है, वो सब उनकी देन है, वेंकट स्वामी महाराज। तो वहां गुरु शिष्य परंपरा के तौर से कम 9-10 साल उनके पास बापूजी थे, तो वहां पूरा 8-9 साल तक पूरा वारकरी संप्रदाय का उन्होंने अध्ययन किया। और फिर क्या हुआ कि पूरे महाराष्ट्र में जब जहां वेंकट स्वामी जी का कीर्तन होता वहां पखावज के लिए बापू ही थे, और बिल्कुल जवानी थे,
वन मैरिड थे, ऐसा पछा धाड़ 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 धाड़। वो मुझे कुछ लोग बताते हैं कि जब इसके कीर्तन, आपको आपने तो देखा ऐसा खड़े होके कीर्तन करना पड़ता है, बाजू में पूरा सब मंडली रहती है, तो जब पिताजी कीर्तन में जब बजाने शुरू करते थे ना, तो लोग वो महाराज की तरफ पीठ करते थे और बापू जी की तरफ मुंह करते थे, इतना था। तो एक दिन उनका मुंबई में प्रोग्राम था, मुंबई में प्रोग्राम, तो ऐसे गए, बहुत भीड़ बहुत सुनने के लिए आई थी, और माधव बाग में ये प्रोग्राम रखा था कीर्तन का, तो पखाओ इसके लिए बापूजी, तो इतना अच्छा कीर्तन हुआ और बापूजी ने बहुत उसी ढंग से बजाया। लेकिन उसी टाइम के वहां उसी माधव बाग में मथुरा के मक्खन जी भैया वो वहां आए थे माधव बाग में, किस काम हो, तो उनको तो मराठी समझने आई नहीं आया, लेकिन बापूजी का उन्होंने देखा, वो उनका हाथ, उनका बजाने का ढंग, उसकी तैयारी। कीर्तन होने के बाद मक्खन जी स्वामी जी के पास आए और बोले, मक्खन जी बोले, बुआ साहब ये आपका शागिर्द है? तो बोले हाँ ठीक है। मक्खन जी बोले देखे, आप इस बच्चे का कुछ ज्यादा नाम रोशन करना चाहते हो तो मेरे पास भेज दो। तो उसी टाइम स्वामी महाराज ने उनके हाथ में सोने की अंगूठी, आपको पता है तब वो गंडा बंधन का बहुत था ना उसी टाइम में गंडा बंधन का, तो वंकट स्वामी महाराज खुद की अंगूठी निकाल ली और मक्खन जी को दी और वही गंडा बंधन किया। तब से बापू जी का जिंदगी का चेंज हो गया। फिर उनके साथ गए बापू जी, फिर पहला उनको बता दिया बापू जी को कि देखो बेटा आज से अभी ये कीर्तन भजन बजाना बंद, अभी तेरे हाथ को बहुत कुछ हमें सुधारना है, क्योंकि आपको तो पता है भजन कीर्तन का हाथ और क्लासिकल का जो उसका जो वजन, उसका जो ढंग बजाने का, वो अलग है। देखिए वारकरी सांप्रदाय का मृदंग और क्लासिकल का पखावज सेम शब्द है, तिरकिर तकता तिरकिर तकता गिना धा, वारकरी संप्रदाय में भी है और तिरकिर तकता तिरकिर तकता गिना धा क्लासिकल भी है, लेकिन एक कि उसमें जो बजाने का ढंग है बस यही बजाते हैं, पखावज तो ये पूरा हाथ है, पूरा हाथ है पखावज, अभी धिटा धिटा, और मृदंग में वारकरी संप्रदाय में तो उसके बाद फिर कम से कम 10 या 11 साल तक बापूजी मक्खन जी के साथ में थे बंबई में, पूरा गुरु शिष्य परंपरा। तो कई उनके जब सीख उनके पास थे तो कई उन्होंने हमको बताया कि कैसे कैसे उनके सिखामे, गुरु जी के कपड़े धोता था, उनको सेवा करता था, उनके पैर दबाते था, कभी उनका मूड नहीं लगता तो हम दो दो दिन ऐसे द्वार में बैठते थे। तो ऐसे ऐसे बहुत कठिन परिस्थितियों से बापूजी ने विद्या हस्तगत की, और फिर पूरा अभ्यास करके गांव चले आए। आप पता कर सकते, आप कितनी साल पहले आए थे तो कैसा आपे गांव था, तो तब की वो स्वातंत्र्य की पूर्व की बात है, तब कैसा होगा आपे गांव, वहां तो कुछ नहीं था, लेकिन इतनी करके आए के बाद फिर आपे गांव में बैठ गए और रियाज करते थे। उसी टाइम तो लोगों को क्लासिकल पखावज क्या है ये भी पता नहीं था, ध्रुपद तो बात अलग थी, लेकिन रियाज करते थे। तो क्या हुआ कि आपको शायद पंडित चतुर्भुज राठौर जी का नाम सुना होगा आपने, पंडित चतुर्भुज राठौर जो राजस्थान के थे और ध्रुपदिया थे, तो पहली संगत जिंदगी में बापू जी ने ध्रुपद की पंडित चतुर्भुज राठौर जी के साथ की। अच्छा, पहला ध्रुपद, और मैंने सुना, बिल्कुल छोटा था लेकिन पता नहीं था कौन सा रहा घर है क्या, लेकिन मैं उनके साथ सुनता था। तो फिर बापूजी ने उनको आपे गांव बुलाया, लोग बहुत सारे हो गए, बोले कोई तो भी आ गया है कोई सुनने के लिए, लोगों को कुछ नहीं पता था क्या गा रहे कुछ नहीं। तो यहां से उनकी संगत की स्टार्ट यहां से होगी उनकी जिंदगी का संगत पक्का, ध्रुपद की संगत। फिर उसके बाद अपने शायद एनडी कोहली बोल के थे पखावो जी, एनडी कोहली जी की अभी
अर्जुन शेजो जी का नाम सुना होगा आपने, उनके गुरु अच्छा बहुत अच्छे पाखाऊ जी थे, फिर उनके साथ कुछ दिन उनका फिर आना जाना मुंबई में हो गया, और फिर एक मुंबई में ऐसे आए थे और चतुर्भुज राठौर जी से मिलने जाते थे, तो उसी दिन जहीरुद्दीन फयाजुद्दीन डागर साहब का प्रोग्राम था मुंबई में। अच्छा, तो गोपालदास जी हमेशा साथ संगत करते थे, लेकिन क्या हुआ, हाँ तो किसी कारणवश उस दिन गोपालदास जी नहीं आए, हॉल तो पूरा भर गया, और बापूजी और चतुर्भुज राठौड़ ऐसे सुनने के लिए आए थे, तो सब हलचल मच गया, अभी क्या करे डागर साहब, तो अभी वहां तो बोले जा रहे चलो देर हो रहा है क्या करे, तो क्यों नहीं बोला कि अभी चलो आप आला मोमतम करके आप खत्म कर देंगे, लेकिन फिर क्या हुआ, चतुर्भुज राठौड़ अंदर चले गए और उन्होंने डागर साहब को बताया कि देखिए मक्खन जी का शागिर्द यहाँ है, अगर अगर आप चाहते हो तो मैं आपको यहाँ बुला दू। अच्छा, तो डागर साहब अच्छा उनको बुलाइए, फिर बापू जी को ऐसा खींच के पकड़ के लाया ग्रीन रूम में और बोले देखो शंकर बापू जी अभी आपको इनके साथ बजाना है, तो बापू जी मुझे बताते तो बोले अरे क्या मैं तो पसीना पसीना हो गया, ये और इनके साथ ये महफल जो हो गई भाई जी, इतना लोगों ने पसंद किया, इतना कि उनका हाथ फट गया था। अच्छा, और अब थोड़ा सा मेरे बारे में बताओ, बता लो मेरी दीक्षा बता क्यों नहीं तो वारकर है, तो कम से कम मैं 30 साल तक बजाता रहा, बिल्कुल बड़वा महाराष्ट्र में जितने भी वारकर संप्रदाय के महाराज थे उनके साथ बिल्कुल पखावज बजा दिया, लेकिन क्या पता नहीं मुझे वो ज्यादा नहीं मेरे ऊपर ध्यान देते थे वो पखावज के बारे में, तो कई लोगों ने बोला बापूजी आपका बेटा है उसको आप कुछ बताइए, तो पहले माँ भी बोली, मेरे माताजी बोली कि सब लोग बोल रहे था उनको बताओ, तो बलदीप जी अभी बात की ना आपने कि वो पैर में चप्पल नहीं था, तो बापूजी बोले माँ को, मैं सुन रहा था देखो ये कला अभी आपको दिख रहा है मैं क्या कर रहा हूं अभी कितना मेरा हो रहा है, लेकिन आपको जितना सरल उतना सरल नहीं है, ये वो कांटों के ऊपर चलना पड़ता है, ये विद्या ये पखावज ये द्रौपदी ऐसा है कि उसमें पता नहीं आपको क्या होगा, मिले भी और नहीं भी मिलेगा, इसलिए मैं बोलता हूँ कि ये अकेला मेरा बेटा है, खेती पड़ी है वो करेगा लेकिन फिर भी लोगों ने फिर कुछ लोगों ने बताया, फिर एक दिन मुझे बुलाया, मैं ज्यादा टाइम नहीं लेता नहीं, और उस दिन कुछ शुभ मुहूर्त और भाई जी ऐसे बैठ गए पखावज पर, मुझे बोले बैठ जाओ, बैठ गया, तो पहला मेरा गुरु शिष्य पहला जो मुझे लेसन दिया बताया कि देख बेटा आज से मैं गुरु हूँ और तू शिष्य है, तो आज के बाद तू कभी भी जब पखावज पर बैठेगा तो कभी भी इसने मन में सोचना कि हाँ ये मेरे पिताजी है वो मुझे बताएंगे, ऐसे नहीं बेटा, तो एक जो गुरु और शिष्य में जो अंतर होता है, जो एक भावना होती है, जो एक आदर होता है, एक जो वो होना चाहिए, हाँ या कहा, और भाई जी मैं बताऊं आप फिर लास्ट तक मुझे पिताजी का एक मेरा सोच था पिताजी का जो प्यार होता है वो मुझे दिखाने नहीं दिया बापू जी ने, वो प्यार तो हो गया है उनके मन में, ऐसे मेरी ताल हो गई। अभी क्या बताओ जब कहीं मेरी मिस्टेक होती थी तो ऐसे गरजते थे, ऐसे लगता था कि यार ये पकाओ छोड़ दे और भाग जाए, और मिस्टेक उनको कहीं भी नहीं माफ करते, चाहे कॉन्सर्ट में हो चाहे रियाज में हो चाहे किसी बैठक में, तड़ाक छोड़े कधे क्या बज रहा है ये क्या हाथ चल रहा है क्या बात। तो ऐसे मेरी दीक्षा हो गई, तो अभी क्या उसी जमाना था, एक बोल दिया तो छह महीने बोलते बजाओ धा धा तिटता धा धा तिटता धा धा तिटता, थे जाने वाले तो उनसे बात की मैंने, देखिए बापूजी मुझे आगे का बोल नहीं देते,
फिर उन्होंने बापूजी को बोला, अरे बापूजी आप कैसे गुरु है, आपके खुद बेटे को आप ज्ञान नहीं देते। तो हंस गए और बोले मैं क्या उसको दे रहा हूं, ये उसको अभी नहीं पता चलेगा, जब वो करेगा या तब पता चलेगा। और भाई जी कुछ ऐसे उनके छोटे छोटे प्रण है, छोटे छोटे रिले, आज भी अगर कॉन्सर्ट में मैं उसको बजाना चाहता हूं ना तो सोचता हूं रियल बिल्कुल। तो उसके बाद चलता रहा चलता रहा, फिर भी मेरे मन में था यार मुझे चाहिए, मुझे प्रण चाहिए, मुझे बोल चाहिए, मुझे ये चाहिए। फिर वहां कुछ मुझे पुस्तक मिल गए हाथरस के, संगीत कार्यालय हाथरस के, तो उनको देख कर ऐसा लिखता था और कर रहा था। तो एक दिन बापूजी ने देखा, आए देख लिया क्या कर रहे हो, फिर वो किताब ले ली बापूजी ने पूरा तार तार कर, और बोले देखिए अगर तुझे विश्वास है तो विश्वास रखो, तो ऐसा मन में ऐसा विधेय मत निकलो ऐसे ऐसे मेरी। तो आपको मैं मुझे कुछ ऐसा कुछ नहीं लगता कि मैं जो बता रहा हूं इसमें मेरा कुछ कमी हो जाए, ऐसे कुछ नहीं। लेकिन जिंदगी में मुझे लगता है कि बापूजी ने कम से कम मुझे 30 या 40 बोल लिख के दिए, बिल्कुल बिल्कुल। वाह वाह, और इसके ऊपर चल रहा हूं। लेकिन मेरी एक रिक्वेस्ट है भाई जी, अभी आपके बातचीत हो रही, पता नहीं बहुत सारे बुजुर्ग बहुत सारे बड़े बड़े लोग सुन रहे होंगे देख रहे लगे, लेकिन जितना आपको लगता है उतना मुझे बिल्कुल नहीं है। क्योंकि जब बैठता हूँ ना रियाज में तो गलती हो गई तो मुझे बापूजी दिखते हैं, और एक एक अंत जब उनकी अंतिम जब उनका चल रहा था पड़ाव जिंदगी का, तब एक छोटा सा प्रसंग मुझे आपको शेयर करना चाहता हूं मैं। हॉस्पिटल में थे, अभी उनकी तबीयत बहुत खराब हो गई थी, ऐसा लग रहा था कि अभी डॉक्टर ने भी बोले कि अभी आप कहां मत जाओ, अभी पता नहीं थोड़ा सीरियस है। तो क्या हुआ उसी चार पांच दिन में वो डेली मुझे एक अभंग लेते थे, चाहे नामदेव जी का हो, और उसका अर्थ सुनाते थे। अच्छा, तो लास्ट 3 दिन उन्होंने एक हमारे जगत गुरु तुकोबा राय का अभंग है कि वारकरी संप्रदाय में जो साधन होता है, जो संगीत चलता है, जो साधना होती है, उसके लिए क्या चाहिए। वाह, उसमें हाँ, तो उसमें प्रथम है वीणा, प्रथम है मृदंग, उसके बाद वीणा, और उसके बाद सिंबल्स, यानी मृदंग वीणा और टाल, मराठी में बोलते हैं सिंबल। उनका एक अभंग है जगतगुरु तुकोबा राय का, लावोनी मृदंग लावोनी मन्स ट्यून, लावोनी मृदंग श्रुति वीणा, लावोनी मृदंग श्रुति टाळ सिंबल्स एंड घोष वोकल, लावोनी मृदंग श्रुति टाळ घोष सेऊ ब्रह्मरस आवडीने। जब आप इसका सब मिला करेंगे ना तो आपको ये ब्रह्मनाद ब्रह्म रस मिलेगा। तो बापूजी क्या करते, लावोनी मृदंग बोलते और 20-25 मिनट बोलते और बोलते हाँ अभी मैं थक गया हूं कल, तो 3 दिन लावोनी और मृदंग बोलते और रुकते थे। फिर 5वें दिन मैंने बोला बापूजी लावोनी मृदंग आगे है श्रुति टाळ घोष, तबियत क्षीण हो गई थी, हसरे हंस के बोले थोड़ा बेटा मुझे सब याद है, मेरे रिपोर्ट मुझे याद है, मुझे बोल याद है, लेकिन लावोनी मृदंग बोलते इसका मतलब ये कि 3 पीढ़ियों से मैं पखावज में हूं लेकिन अभी मुझे उसका अंत मिला नहीं। वाह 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 वाह, तो तू ऐसा कर कि बस पखावज पखावज और पखावज, क्योंकि मैं किसी के ऊपर टिप्पणी नहीं करना चाहता, आपको तो पता है आप तो मेरे से बहुत बुजुर्ग है, आपने तो पूरा सब देखा है। कि आजकल देखता हूं ना कि लोग हमारे यहाँ आ जाते, 2-3 साल पखावत सीखते हैं, उसके बाद फिर गाना सीखते हैं। तो बाबूजी का मतलब ये था जी। वाह वाह वाह, तो
ऐसा बहुत ही चल खुशी रहा है है। मेरी। सो मैं अब आते हैं कि जो वागर संप्रदाय की बात की है उसके बारे में बताइए, कुछ कुछ सुनाइए ना गाने में, कुछ कोई भजन याद आ रहा है वागर संप्रदाय में जो चलता है, और उसके साथ बजता कैसे है, उसका कोई प्रमाण हम सबके साथ साझा करें तो इट विल बी वंडरफुल। वाह, देखिए उसका वारकरी संप्रदाय का जो भजन है, उसका जो संगीत है जिसे आप म्यूजिक बोलते हैं, उसमें तो वीणा और सिंबल्स, ताड़ सिंबल्स, ये तो क्या है, उसका भी एक इनकी एक परंपरा है। 800 700 800 900 साल का जो वारकरी संप्रदाय में पखावा चलते आ रहा है, शब्द ये की है, धा ता तिट्ट ना कर, जितने क्लासिकल पखावज उतने, लेकिन बजाने का ढंग। और दूसरी बात, अभी बात करता हूं मैं, कौन से जैसे हमारे धमार है, सूल है, तेवरा है, तो 90% जो भजन होते हैं वो बिल्कुल तीन ताल में होते हैं, अच्छा कभी 1 2 3 4, कभी 8, कभी 16, अच्छा तीन लय होती है, द्रोत मध्य और विलंबित पखावज में भी। अभी देखो जैसे हम बिचौताल, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 1, ये हुआ शास्त्र। तो वारकरी संप्रदाय का ये जो 8 मात्रा, 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8, तो देखो कैसा, अभी 1 2 3 4 5 6 7 8, 1 2 3 4 5 6 7 8, ये वाह उसका अर्थ है। इधर का देखो, 1 2 ये खाली, एक खाली बंद हुआ टाला, खाली बंद, 1 2 3 खाली, फिर खुला बंद खुला खाली, ये 8 मात्रा है। इसके ऊपर पूरा महाराष्ट्र का, अभी कहो 1 2 3 4 5 6 7 8, 1 2 3 4 5 6 7 8, 1 2 3 4 5 6 7 8, 1 2 3 4 5 6 7 8, ये लास्ट का जो है, ये हर गांव में जहां कोई किसी को पता नहीं क्या होता है, ये इसमें चलता है। वाह हाँ, अभी उसका जो ठेका है, धेन धेन धा धा धेन किट धेन धा गे, ये शुद्ध वारकरी संप्रदाय का, जी कि 700 साल से चल रहे। अभी क्या हुआ, बहुत अपना अपना एक क्रिएट कर रहे हैं, मैं किसी के ऊपर बुरा नहीं करना ठीक चाहता। है हाँ, जो पता है, देखिए हमारे क्लासिकल पखावज में साठ नहीं है, साठ तबला प्रधान है और पखावज पर लौ है, तो भजनी पखावज भजनी मृदंगम में भी साठ नहीं है। अभी हम लोग बजा रहे हैं खाली लौ है, और इधर पूरा वारकिर संप्रदाय में पूरा खुला पाद है, बजाइए बजाइए, बेसिक है। बहुत क्या बात है, बजाइए बजाइए, कमाल हो रही है, वाह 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 वाह। देखिए अभी इसमें जो लय है, 1 2 3 4 5
5 6 7 8 3 4 5 6 7 8 2 3 4 5 6 7 8 2 3 4 5 6 7 8 2 3 4 5 6 7 8 2 3 4 5 6 7 8 2 3 4 5 6 7 8 2 3 4 5 6 7 8 2 3 4 5 6 7 8 2 3 4 5 6 7 8 2 3 4 5 6 7 8 2 3 4 5 6 7 8 2 3 4 5 6 7 8 2 3 4 5 6 7 8 2 3 4 5 6 7 8 2 3 4 5 6 7 8 2 3 4 5 6 7 8 2 3 4 5 6 7 8 2 3 4 5 6 7 8 2 3 4 5 6 7 8 2 3 4 5 6 7 8 2 3 4 5 6 7 8 2 3 4 5 6 7 8 2 3 4 5 6 7 8 2 3 4 5 6 7 8 2 3 4 5 6 7 8 2 3 4 5 6 7 8 2 3 4 5 6
पद होते हैं जिसे हम अभंग बोलते हैं। अभी सिंपल, क्योंकि महाराष्ट्र में वारकरी संप्रदाय का एक जो वैशिष्ट है कि अभी तक इसका ऐसा कोई ऐसा गवर्नमेंट के लिख के ऐसा कोई नहीं है। अभी तक जो वारकरी संप्रदाय की जो विद्या है पूरी गुरु शिष्य परंपरा के तौर पर है। अच्छा। अभी अभी छोटे छोटे अभी वो गुरुकुल निकल रहे हैं, लेकिन पहले से क्या हुआ, गांव में कोई बजाता था तो बस वही देखकर, उसको पता नहीं कई लोगों को धा क्या है, तिट क्या है, खाली कहाँ है, लेकिन और भजन मरने के लिए। अभी देखिए अभी ये है, सिंपल देखिए, वारकरी संप्रदाय का जो मंत्र है, जो कि जहां वो मंत्र के बगैर भजन नहीं होता, न कीर्तन होता, कुछ नहीं होता, जिसे बोलते हम राम कृष्ण हरि। अभी देखो इसका जो है ठेका, राम कृष्ण हरि दो, जय जय राम कृष्ण हरि, जय जय एक दो तीन चार पाँच छ सात, जय जय राम कृष्ण हरि, जय जय राम कृष्ण हरि, जय जय राम कृष्ण हरि, बरोबर चार आठ या सोलह। अतः इस अब ये होगा, फिर देखिए राम कृष्ण हरि, इसमें कौन सारे सामने उदो भाई सिग्नल चला गया था, फिर से बजाइएगा पखावज का जो उदाहरण दे रहे थे। ऊना से आलंदी जी, वो सिग्नल चला गया था, तुम्हारा सिग्नल चला गया था, तो एक बार फिर से बजाइए, फिर से बजाइए और उसके बारे में बताइए, दोहराना होगा। अच्छा रामकृष्ण हरि का है ना, वही हाँ वही वही हाँ। देखिए अभी राम कृष्ण हरि, जय जय राम कृष्ण हरि, जय जय राम कृष्ण हरि, जय जय एक हुआ, क्योंकि जिस हमारे मंत्र जो है वारकरी संप्रदाय के, आपको एक एक बता रहा हूं। अभी जब पालकी चलती है अच्छा। तो आलंदी से यानी पूना से पंढरपुर, तो कम से कम उसी पालकी में कम से कम 5-10 लाख लोग रहते हैं। अच्छा। ऐसे चलते रास्ते में पखावज और सिंबल के साथ, तो संप्रदाय ने ऐसे कुछ बनाया कि वो सब लोगों को वारकरी संप्रदाय का जो संगीत है वो बिल्कुल सर्वसामान्य मानसा को लेके चलना है, उनको एंजॉय करना है। अभी देखो जब चलता है ना पालकी, संत ज्ञानेश्वर जी की पालकी, संतत्व को बराए की पालकी, तो ऐसे लाखों लोग रास्ते में चलते, तो उसको उसका जो गान रहता है ज्ञानोबा तुकाराम, एक दो तीन चार पाँच छ सात, ज्ञानोबा तुकाराम, ज्ञानोबा तुकाराम, ज्ञानोबा तुकाराम। अभी आप इमेजिन करो, वहां कुछ साउंड सिस्टम नहीं है, लोग ऐसे चल रहे, गले में उनका सिंबल्स है और पखावज गले में लेकर चल रहा है, लेकिन उनको साथ चल रहा है, तो इसलिए सिंपल। अभी पूरा खुला रस्ते पे चल रहे हैं ना, तो पूरा हाँ
सिस्टम अभी तक ऐसे कोई परंपरा है जहां अभी तक साउंड नहीं रहता। अभी जब ये चलते हैं ना, तीन चार लोग चलते हैं, वहां किसी को अलाउ नहीं साउंड सिस्टम की। क्या बात है। इधर 500 सिंबल्स, इधर 500 सिंबल्स, और यहाँ चार पखावत, इधर चार पखावत, और पूरा विदाउट न महाराज को साउंड है, न पखावत को है, न किसी को नहीं। क्या बात है। ये जो अभी तो सिस्टम इतना हो गया है, तो इसलिए इसलिए उसकी उत्पत्ति हो गई कि तोड़ फोड़ इसको बोलते ना, वही वारकर संप्रदाय का धा आता इसमें। हाँ, इसमें एक बार ना हल्का बजा के साथ में उच्चारण करना, क्योंकि अभी पखावज की आवाज में तुम्हारे अब गले की आवाज सुनाई नहीं दी। एक बार हल्का बजाकर वो जो मंत्र है तुकाराव जी का, वो एक बार अगर सुनाए सबको तो श्रवण होगा। वो हल्का बजा के, पखावज हल्का बजा के। मैं ये कह रहा था कि हल्का बजाकर पखावज पे वो जो मंत्र उच्चारा था वो भी बताएं, आवाज नहीं सुन रही थी उसमें, हल्का पखावज रखकर उच्चारण करके वो जो मंत्र सुना रहे थे, वो सुनेगा सबको फिर। जरा ट्यून करूं उसको जरा। हाँ हाँ, प्लीज प्लीज, आउट ऑफ ट्यून हो गया। प्लीज प्लीज, हाँ एक मिनट। हाँ हाँ, फिर से हाँ हल्का पखावज हल्का रखकर उच्चारण, ताकि आवाज भी सुनाई देगा एक बार। वर्ड से ज्ञानोबा तुकाराम, इसमें संत ज्ञानेश्वर जी और संत तुकाराम, ये दोनों का उसमें ये है, स्मरण है। ज्ञानोबा तुकाराम ले में, ज्ञानोबा तुकाराम, ठीक है, कैसा आवर्तन होता है। वाह वाह, ज्ञानोबा तुकाराम, एक दो तीन चार पाँच छ सात आठ, ज्ञानोबा तुकाराम, ज्ञानोबा तुकाराम, ज्ञानोबा खुला बाज, इसमें थोड़ा शास्त्र का जब चलता है ना, क्योंकि आप इसका ध्यान
ढेर धा धा तिल तिट किट ठेल धा गे तिट किट बजा सकते जैसे घेतर कटकता कटक के दिन टिट टिट करता के टिट कटिट दाज के निडा कटिट दाज के निडा कटिट दाज के निडा कटिट दाज के निडा ये बार के संप्रदाय का घेतर कटकता कटक के दिन करता के कटिट दाज के निडा देखिए अभी इसमें भी देखो कैसे एक दो तीन चार पाँच छः सात दिन दिन दिट दिट ताकि तिट घिघी तिट घिघी थुन थुन घिघिन घी तकड़ान तकड़ान घिघे तकड़ान तकड़ान घिघे तकड़ान एक दो तीन चार पाँच छः सात दिन दिन तिट तिट ताकि तिट घिघी तिट घिघी थुन थुन घिघिन घिघे तकड़ान तकड़ान घिघे तकड़ान तकड़ान घिघे तकड़ान धार ऐसे भी बोल रहे थे इसमें बजाइए बजाइए सुनाइए चीजें सुनाइए प्लीज हाँ वाह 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 देखिए दिन दिन तिट तिट ताकि तिट घिघी तिट घिघी थन थन घिघिन घिघे तकड़ान तकड़ान घिघे तकड़ान तकड़ान घिघे तकड़ान ये सम क्या बात है अभी हम अभी देन ना ये तो रहा तबला हम अब इसमें जो कर रहे हैं अभी हम बहुत सारे आगे का जो जनरेशन है वो इसमें उचर रहे हैं अपन ये नहीं देन ना देन एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ एक दो तीन चार पहाता लोचनी सुख दाले हो साधनी सुख दाले हो साधनी सुख देखो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ एक दो तीन चार पाँच एक अभंग है कि इसी टाइप का जो बिल्कुल अनपढ़ हो अभी जो विलंबित मैंने देखा वो थोड़ा अलग है लेकिन जो बिल्कुल कुछ नहीं खाली सिंबल के साथ करते रूपहाता लोचनी सुख दाले हो साधनी सुख दाले हो साधनी सुख दाले हो साधनी ये रहा तिया लास्ट का अभी देखो ये ठेका एक दो तीन चार पाँच छः सात एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ एक दो तीन चार रूप पहाता लोचनी सुख दाले हो साधनी सुख दाले हो साधनी सुख दाले हो साधनी झगड़ दिन तिट दिन धग तिट दिन धा दिन तिट दिन धग तिट दिन धा दिन तिट दिन धग तिट क्या बात है क्या बात है वाह वाह और सुनाइए अभंग और अभंग कोई सुनाइए इस तरह की चाल अलग जो चलती हैं पूरा कोई सुनाइए ना पदा कोई जो संप्रदाय के हैं अभंग जो सुना के उसके साथ कैसे बजता है देखिए और एक बहुत बहुत देखिए अगर उसका शास्त्र देखे तो जो सामान्य लोग उनको बहुत कठिनाई है जैसे अब तीसरे या मिश्र जातियों ने बोलते हैं ना एक दो तीन एक The signal is gone. एक सिग्नल चला गया था लेकिन
उदय भाई सिग्नल चला गया था, फिर से शुरू करें। आ? सिग्नल चला गया था, फिर से शुरू करें। सुना नहीं, कुछ भी नहीं सुना, फिर से सुनाइएगा। देखिए हाँ, वारकरी संप्रदाय में तो एक दो तीन चार, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ और एक दो सोलह तक, लेकिन इसके बीच में जो लेता देखे एक दो तीन, ये तो शास्त्र है ना। लेकिन अभी यहाँ जब कहाँ भजने होता है तो उसी भजन में कम से कम तीन चार बार ये लय आती है। अच्छा, तो बिल्कुल वो वारकरी संप्रदाय पकड़ते। देखिए कैसा है, देखिए एक हफ्ते देखो, एक दो तीन चार, दिन दिन धा तिन तिट दिन धग तिट दिन दिन धा तिन तिट दिन ध, एक दो तीन, एक दो तीन, एक दो तीन, एक। अभी क्या करते बिल्कुल अनपढ़ लोग, लेकिन इतना ऐसे चलते है कि बस। अभी जो जब वारकरी संप्रदाय में जब कीर्तन चलता है, वारकरी संप्रदाय का भजन एक बात और कीर्तन एक अलग बात, उसमें विठ्ठल विठ्ठल का जो चैंटिंग होता है उसमें ये बहुत इंपॉर्टेंट है। विठ्ठल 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 विठ्ठल, एक दो तीन, एक दो तीन, एक दो तीन, एक। बस इसमें कर सकते हैं आप, एक खासियत है एक संप्रदाय की। जी क्या बात है, क्या बात है, थैंक यू सो मच। इसमें और कौन से ताल, तुमने बताया कि 90% जो है चार आठ सोलह चलता है, और कौन से ताल इस्तेमाल हुए हैं वाकर संप्रदाय में? ये अगर 90% बिल्कुल ये, इनके अलावा, इनके अलावा क्या है? वो तो आपने बताया, इसके अलावा क्या है कुछ, कौन से और ताल में? हाँ, ताल में, ताल में तो वारकरी संप्रदाय बस यही दो ही ताल चलते। अच्छा, अभी इसमें बारह मात्रा नहीं, एक ताल नहीं, ये तो एक ताल तो आप लोगों को पता है, तो सात मात्रे, सात मात्रे का चलन गीत ढाइया जो है सात मात्रे का चलता है, और सात मात्रे का वारकरी संप्रदाय में जो कि एक, हाँ, जो जो एक परंपरा है जिसको क्लासिकल नहीं बता है वो उनके तरफ नहीं जाती। ऐसे क्योंकि मैंने आपको बात की कि संप्रदाय का जो संगीत है ये सबके लिए है। नहीं, वो मैं समझ, जैसे हमारे हमारे जैसे जैसे पंजाब की पुरानी, मतलब वेदों की धरती पंजाब है, जैसे गिदड़ पंजाब की पुरानी परने हैं पूरे हिंदुस्तान में, जहाँ वेद, जहाँ जहाँ वेद पढ़ाए गए, पंजाब के लिखे शास्त्र गए, विद्या हर जगह पढ़ाई गई। मैं ये देख रहा हूँ कि जो पंजाब का जो लोक संगीत है, लोक चाल है, उसमें जो जो ढाइया चाल जिसे कहते हैं या गीत ताल कहते हैं, सात मात्रे का जो झोल है वो ये आम, मतलब आम वो झोल बहुत चलता है, वो भी सात मात्रे का भी। तो मतलब ये इसलिए पूछा कि आपके वो वारकर संप्रदाय में वो है कि नहीं, बट इट्स वेरी इंटरेस्टिंग क्या है। तो आपको इसके अलावा शिंदे बापू ने या और बुजुर्गों ने जो वाकर संप्रदाय के कुछ और चीज, कोई आपने एक दो परने सुनाई जो बचती हैं, और कोई टुकड़े या परन जो वाकर संप्रदाय में कीर्तन के साथ, संकीर्तन के साथ बचते हैं, कुछ याद आ रहे हैं तो सुनाइए, कुछ बताइए हमें, साझा करें। नहीं, ताल की बात जब बनती ना तो ये चार आठ सोलह, उसमें उसमें कुछ नहीं है, उसमें कुछ टुकड़े वगैरह तिहाइयां वगैरह लगाते हैं क्या? देखिए अभी इतने सारे है कि घेत कटकता तिटक एक दिन दे कित गिंतरान दा कत धान धान दा कत धान धान दा कत धान धान दा, ये बिल्कुल बजाते, लेकिन ये बजाता है कब, जब दो तीन चार पांच छः सात आठ, इसमें फिर ये चलता है। आई सी। और अभी ये जो चलता है ना, दिन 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 दि
लेकिन मेजोरिटी ये जो ताल में बज रहा हूँ ये मेजोरिटी लोग इसमें ज्यादा है। अच्छा ठीक है। हर एक छोटे-छोटे देहात में बस इतिहास घूम लेते हैं। सुना भी है। कभी-कभी खावच की जरूरत नहीं, वीणा की जरूरत नहीं, बस चलते रहते। अभी सुबह का जो भजन होता है ना, सुबह का हम जैसे काकड़ आरती बोलते पार्टी का, सुबह 3:30-4 बजे उठ के बैठते 8-10 लोग और चलता है पूरे सुबह का बिल। ये क्या गाते हैं सुबह उठ के, क्या गाते हैं कुछ याद आ रहा है? सुबह उठ के क्या गाते हैं कुछ याद आ रहा है क्या? क्योंकि सुबह का जो टाइम होता है ना, सुबह का टाइम तो उनको पता नहीं ये राग क्या है। अच्छा। लेकिन देखिए अभी एक लोग बोलेंगे ना तू अब ज्यादा है, इसे तो कोई बात नहीं ना, खुले नहीं, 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 खुली, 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 खुली बात, अभी सुबह का जो कुछ होते हैं उनके कुछ ठराविक अभंग है जिसमें भगवान विट्ठल ठाकुर जी उनको हम लोग उठा रहे उठाई उठी, तो उसी रंग पे उसी एक अंदाज से ऐसा एक आवाज करके वो चलते। अभी देखिए अच्छा अभी सामने बैठे संत लोग भजन कर रहे तो उन्हें ना देखा, हाँ 5:30 बज रहे पौने सर हो तो सामने विठ्ठल जी की मूर्ति आ गई, तो बोलते देखिला देखिला मैं म्या देवाचा देव, इसी रंग थे योगिया दुसवा तो म्या देखिला साजनी, पाहता पाहता मनान पुरे धनी, पाहता पाहता मनान पुरे धनी, देखिला देखिला मैं म्या देवाचा देव। इसका मतलब ये इसका मीनिंग है कि भाई देखो मैंने भगवान को देखा है और मेरा पूरा सब जो संदेह था, क्योंकि माफ कीजिए मैं कोई बड़ा कीर्तनकार नहीं हूँ ना कोई प्रवचनकार नहीं हूँ, बस खाली पखावज का से हूँ कि इसलिए जो भी हमारे भाई साहब कीर्तनकार जो बड़े बड़े लोग सुन रहे होंगे देख रहे होंगे उनसे मैं क्षमा मांगता हूँ कि ये कीर्तन या प्रवचन मेरा नहीं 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 बिल्कुल मतलब संगीत का आप देख रहे हैं कि संगीत में कैसे है, क्योंकि ये सांझी संप्रदाय जैसे हवेली संगीत में देखें वहाँ भी है, गुरु ग्रंथ साहिब का जो गायन है या स्वर्ण मंदिर में गाना है सुबह के वक्त का, जैसे किवाड़ जब खुलते हैं खोलने की विनती होती है तो दर मादे ठाडे दरबार दर्शन तुझ बिन सुरती करे को मेरी दर्शन दीजिए खोल के वार, तो वो भी 6 मात्रे में चलता है, नट बिलावल का है ये ठांडे दरबार ठांडे दरबार ठांडे 6 मात दरबार ठांडे दरबार ठांडे दरबार दर मदे दर मदे ठांडे दरबार ठांडे दरबार ठांडे दरबार दर मदे ठांडे दरबार ठांडे दरबार अंतरा जाता है तुझ बिन सुरती करे को मेरी तुझ बिन सुरती करे को मेरी दर्शन दीज खोल किवार ठाडे दरबार ठाडे दरबार ठाडे दरबार दर मदे रे धय धय धनी दब मागे रे रे गमा, नट बिलावल का ये पता है। हाँ। जैसे इस तरह आसा में कई कुछ है, भैरों में है,
जब गुरु ग्रंथ साहब गुरुवाणी के वाणी जो परा परावाक है जो ज्ञान है गुरुओं का उसके उसके दीदार की बात है कि क्योंकि कहें कि दृष्टांत तो है कि कोई गुरु है पीर है कोई बड़ा है कोई भगत है लेकिन उससे मेरा क्या है, उससे मुलाकात तो इसीलिए कि वो अपना मुख खोलेगा तो मेरी झोली कुछ अमृत का कुछ अमृत पड़ेगा मतलब की बात तो ये है ना कि अगर गुरु नानक के दीदार हुए पर उन्होंने वचन ना किया तो क्या है, बड़ा मिले और आशीर्वाद ना मिले तो क्या है, बड़ा तो इसलिए है कोई जिससे आशीर्वाद मिले, तो ये दादृष्टांत है उसका क्या बात है। तो देखिए अभी संत नामदेव जी का एक अभंग है। अच्छा, संत नामदेव जी उनकी वाणी जो गुरु ग्रंथ साहिब में भी है, बिल्कुल पंजाब में भी रहे, पंजाब भी रहे वो। हाँ, तो अभंग जो है तो एक नाम संत नामदेव रहा है, वो हाथ में दूध का कटोरा लेके मंदिर में जाते हैं विट्ठल जी के घर द्वार में और उनके बोलते कि भाई ये दूध पियो, दूध पियो गोविंद राय। उनको तो पता नहीं था पत्थर की मूर्ति है, लेकिन उनका लेकिन ये जो भाव है ये आज ये जो रचना है इसके साथ जो संगीत है ये आज का नहीं है। बिल्कुल, और देखो वर्ड्स उसके, दूध पियो मोरे गोविंद लाला, दूध पियो मोरे गोपाल लाला, गोविंद लाला गोपाल लाला। अभी ये जो है 90% वारकरियों को पता नहीं ये राग क्या है। अच्छा। आरोह क्या है, अवरोह क्या है, लेकिन ऐसे 300-400 लोग गाते। अच्छा। मंजिर के साथ देखो, सॉरी मेरा गाना ये ठीक नहीं है। दूध पियो मोरे गोविंद लाला, सिग्नल चला गया आपका फिर से। I think he's got a call or something. Well, we'll wait for him to show up. But you know, it's in Bani. It's amazing. We have the same composition. I think it has changed with. Oh, the signal is gone. I'll have to call him back. Here we go. Let me dial him. That one is quite Doodh Piyo Govind Rai Nahi To Ghar Ko Baap Rasai, I think something like that it goes. Let me see if I can find the text. It's been, I mean, my granduncles used to sing it so well, and it's quite an extraordinary composition. But I don't know, he's not online. Maybe his battery is conked out or something. We'll see. We'll find out. So that composition, I'm trying to see if I can find the text for that. The one he was mentioning. Dudh Piyo Govind Rai, Dudh Piyo, Dudh Piyo Govind Rai, Dudh Piyo, Dudh Piyo.
गोविंद राय दूध पियो, दूध पियो। बैरागिया भैरव इज हाउ माई ग्रैंड अंकल यूज़ टू सिंग, sung it in what 25 years. Oh, he, you know, sang the text, and I'm having a memory recall. Sunanda, I'm so glad you're here. These are compositions, you know, extraordinary heritage compositions, and we should all get these and sing them. These are some extraordinary compositions. Bhai, kahan chale gaye the? Aap bhag gaye? Amit, Nihal, pehle jaise setting kar dena. Let me get back to. Let's see. Let me get him on the frame. Yeah, looks okay. Looks fine. क्या हो गया था? फोन आ गया? क्या हो गया था? No, just disconnected. So I tried to call you guys. You were not online. Something. Actually, the phone is not working. So that is it. I see. So I just. आप सुना रहे थे दूध पियो मेरो मन पति आए, वो वाला सुना रहे थे, वहां पे थे जब कट गया था। संत नामदेव जी का जो अभंग है बहुत फेमस है वारकरी संप्रदाय में, नामदेव जी का। बिल्कुल। हेलो। हाँ, सुन रहा हूँ। हेलो, सुन रहा हूँ मैं। हाँ, बरबर कहते थे। हाँ, तो वो जो अभंग है उसके जो लाइन है, दूध पियो मोरे गोविंद लाला, दूध पियो मोरे गोपाल लाला, ये पूर्व पार चालत आली लिए रचना है, पूर्व से बिल्कुल आ रही है। तो उसका जो गाने का जो आभास है, उनको जो स्वर है, ये बहुत लोगों को, मुझे भी पता नहीं रहा कौन सा है, मैं बिल्कुल ऑनेस्टली बोल रहा हूँ मैं, लेकिन मैं बापूजी के मुंह से ये सुना हूं। हाँ, क्या बात है। तो देखिए, दूध पियो मोरे गोविंद लाला, दूध पियो मोरे गोपाल ला, बस प्रार्थना कर रहे भगवान जी को भाव से, दूध पियो मोरे गोविंद लाला, दूध पियो मोरे गोपाल लाला, गोविंद लाला गोपाल लाला, गोविंद लाला गोपाल लाला,
दूध पियो मोरे गोविंद लाला, दूध पियो मोरे गोपाल लाला, गोपाल लाला, गोपाल लाला। अभी ये और रचना ना देखो, ये तारा एक दो तीन चार पाँच छ सात आठ, एक दो तीन चार। दूध पियो मोरे गोविंद लाला, दूध पियो मोरे गोपाल लाला, गोविंद लाला, गोपाल लाला, गोविंद लाला, गोपाल लाला। दूध पियो मोरे गोविंद लाला, दूध पियो मोरे गोपाल लाला, गोपाल लाला, गोपाल लाला। हम हमारे यहाँ इसको गाते हैं गुरुबाणी में। दरअसल ये ओरिजिनल जो भगत नामदेव जी का है वो पदा तो मुझे नहीं, लेकिन ये बहुत पुराना पदा जो गोल्डन टेंपल की यानी कि हमारी परंपरा में है, ये दरअसल ओरिजिनल भगत नामदेव जी ने भैरव में गाया था। दूध कटोरा दूध कटोरा गड़वा पानी, कपिल गाय नामे दोहे आनी, दूध पियो गोविंदे राय, दूध पियो मेरो मेरो मनपति आए, नाही ता घर को बाप रिसाए, आई विल गेट स्कोल्डेड इफ यू डोंट ड्रिंक, मेरे को मार पड़ेगी, घर में जाऊंगा बगैर पिलाए। कहते सोयन कटोरी अमृत भरी, लय नामे हरि आगे धरी, एक भगत मेरा हृदय बसा, नामे देख नारायण हसा, नारायण हंस रहा है नामदेव को देख कर के कैसे पिला रहा है मेरे को, जिद कर रहा है कि पियो। दूध पियाए भगत घरी आया, नामे हरि का दर्शन भया, और पिला कर आए। तो हम गाते हैं इसको, इस तरह मेरे दादा गाते थे, दादा भाई, मतलब पुराना चला आ रहा है हमारे यहाँ, बैरागिया में, बैरागी भैरव में हम गाते हैं। और माए धनी सानी रामार सा, ये बैरागी बैरागी भैरव, जो ये दरअसल बैरागी और बैरागन, इसको बैरागन भी कहते हैं, पर खैर। दूध पियो दूध पियो गोविंदे, मैं देखता हूँ सुर लगाई लूँ, तबीयत लग जाएगी थोड़ी सी। कौन सा सुर लगाया तुमने? सी शार्प। दूध पियो मध्यम, मध्यम है। दूध पियो गोविंद राय, ताकि दूध पियो, दूध पियो गोविंद राय, दूध पियो, दूध पियो गोविंद राय, दूध पियो घर को बाप रिसाए, दूध पियो, दूध पियो गोविंद राय। एंड देन इसका अंतरा जाता है, दूध कटो गड़वा पानी, दूध कटोरा, कैसे क्या भक्ति का क्या भाव इसमें लिया हुआ है, मतलब अद्भुत रचनाएं हैं बुजुर्गों की पुरानी। दूध कटोरा
गढ़वा पानी कब ले गाए कबले गाए नाम दुए आनी दूध पियो दूध पियो गोविंद राय दूध पियो करके खैर मेरा गला गुला बैठा है पर कैसी चीज याद दिलाई आपने भगत नामदेव की कैसा अद्भुत बाबा हुआ है क्योंकि उसका जो अंतिम जो है ना वो ऐसा भगत मैंने कभी नहीं पाया नाम देव ने देव हसाया बिल्कुल इसका जो वो बदला हुआ टेक्स्ट है पुराना जो मतलब गुरु ग्रंथ साहब में सबसे पुराना टेक्स्ट लिखा हुआ है कि नामे देख नारायण हसे कि वो नामदेव की प्रार्थना नामदेव की व्याकुलता देखकर नारायण भी खिड़खिड़ा के हंस पड़ा खुश हो गया कि मुझे किस तरह बना रहा है नारायण हंसा कि नारायण ने खुश होकर फिर दर्शन दिए कहें कि उसने दर्शन दिए इस तरह दर्शन भी दिए भगत नामदेव को ये एक रचना उस वक्त की है कहते हैं जब उनको कई बार परमात्मा ने दर्शन दिए ये उस एक प्रार्थना का का इसमें जिक्र है कि इसके इस विनती को साकार किया उसने कबूल कुर्बान चाढ़ा और विद्या की तरफ आए सबसे पहली चीज क्या सिखाई तुम्हें बापू ने कुछ याद है जी बापू ने मैंने कहा सबसे पहले क्या सिखाया आपको सबसे पहला सबक क्या दिया उन्होंने कैसे सिखाते थे वो कैसे शिक्षा देते थे वो बापू जी ने तो बस ये पहले तो कुछ जो मेरा हाथ था वो क्योंकि 25 साल तक मैं वार्कर में बजाता था ना उसके बाद फिर हाथ सुधारा मेरा क्योंकि क्या हुआ कभी लोग देते तो कभी मैं चाट बजाता था तो वो बोले कि अभी चाट नहीं बजाना पूरा पूरा ये बजाता था फिर बाद में ये हुआ पूरा हाथ को सुधारा मेरा पहले जी वाह वाह और फिर बिल्कुल उनका जो वादन था बापूजी का शास्त्रीय की बात अभी मैं अभी कर रहा हूँ तो ऐसे बहुत लंबे चौड़े परन नहीं बजाते थे वो अच्छा। छोटा छोटा लेकिन उसमें ऐसे लय रखते थे ऐसे कि क्या हुआ कि ज्यादातर बापूजी का बहुत समय छोटे छोटे गांव में उनका पहले बहुत बजा उन्होंने छोटे छोटे गांव में तब लोगों को पता नहीं था क्या चौताल क्या क्लासिकल तो लोगों को भी समझना आना चाहिए आप समझ रहे ना इसलिए उन्होंने ज्यादा क्लिष्ट ऐसा नहीं बजाते थे छोटे छोटे लेकिन ऐसे दमदार कि जिन लोगों को खाली ताल समझता है उन लोगों को आनंद आना चाहिए ऐसी उनकी धारणा थी उनके रेले बहुत पसंद उरेला बहुत पसंद करते थे रेले और चलन बड़े चलते थे धनरथ का बाज आ रहा है मुझे याद है घेघे टिटका बाज आ रहा है धूमकेट का वो सुनाइए ना कुछ उनकी चीजें दीदार कराए उनके कुछ चलन रेले सुनाइए देखिए उनके वादन में तिरकिट तकता तिटक धा ये ज्यादा था तिरकिट तकता तिटकता गति गणा और क्या हुआ कि अभी थोड़ा टेढ़ा कर लीजिएगा थोड़ा टेढ़ा कर लो जैसे पूरा आगे कर दो मेरी तरफ ये और मैं थोड़ा ट्यून करता हूं हाँ कर लीजिए बिल्कुल
पानी आते हैं। ठीक है, वाह क्या बात। चले हाँ बिल्कुल इरशाद फरमाए। चौताल वाह बराबर ले पिताजी जब स्टार्ट करते सोलो के लिए तो ये बराबर ले उनकी खास थी। धाकिट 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 धाक तीन नग टिट धाकिट तका निर्ताग तधिकिट कता गति गना। एक शब्द जो इसके लय है क्लियरिटी धाकिट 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 धाग तीन नग टिट धाकिट तका रक्ताक तधेकिट कता गति गना। जोड़ा खाली प्रणाम करता हो धाकिट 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 धाग तीन नग तिट धाकिट तका हिरता ता कत धेकिट कता गति गन धाकिट कता गति गन धाकिट कता गति छोटा सिंपल जोड़ा था
क्या बात है, लास्ट का चित्र कथा गति क्या बात है। बिल्कुल धान देख टिकट दिखता है धर धर भिगड़ता है धान देख टिकट दिखता है धर धर भिगड़ता है टिकट दिखता है क्योंकि धात अगेन धात अगेन धात अगेन धात अगेन धात तो इन धात अगेन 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 धात इसके जो शब्द उसकी लय और शब्द उसकी जो जड़न घड़न देखिए धात्र कृतक तगत इंताता तकदत तगिन गिगिनाता धात्र कधत तगिन गिगिनाता धात्र कधत तगिन गिगिनाता धात्र क्या बात है फिर से एक बार क्या बात है वाह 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 क्या हाँ इसकी निकास गणा
फिर से इसका लास्ट में जो तिया है देखेगी दिन धातर का देता तर का तकड़ा घड़ा धातर का देता तर का देता धादिन वो ले रहा शायद आपने बहुत बार सुना होगा इनके क्या बात
जी बोलिए। श्रीकांत, हाँ मेरी शायद आवाज़ नहीं आ रही थी। मैं अर्ज कर रहा था कि बहुत ही खुशी हुई कि आज मुलाकात हुई और बापू की भी याद की, शिंदे बुआ की। और मुझे आस है हमारी ये जो वार्ता है वो जारी रहेगी और थोड़ा वातावरण खुले। तो मैं बड़ी देर हो गई आपके गांव आया नहीं, सबके संग बैठे नहीं। मेरी तो लोगों को नहीं मालूम, मेरी फतुई भी गांव में बनती थी, तुम्हारे याद है ना, जो मैं पहनता था फतुई अंदर बन याद है जी वो अंदर जो बनैन पहनते हैं, वो जो आपके यहाँ देहात का जो खद्दर है उसकी मैं मेरी बन के आती थी, वो गांव में जो टेलर था आपके माई थी वो बनाती थी मेरे लिए जी। और सबको पसंद था, यहाँ कहेंगे ये कहाँ से आता है, मैंने कहा ये आता है आपके गांव से आता है मेरे और एक और बात याद आ रही थी मेरे को, खैर अगली बार किसी वक्त आ जाएगी याद, मैं फिर से दोहराऊंगा। और अब वातावरण कैसे है वहाँ पे, आपके यहाँ जो गुरुकुल है महाराष्ट्र सरकार के साथ जो चल रहा है, इसके अंदर कितने स्टूडेंट्स हैं अभी? अभी ये पहले तो दुख की बात ये है कि अभी क्या है, ये गवर्नमेंट का सरकार का ये सब कारोबार है, तो है। अभी पता नहीं कि उन्होंने वो बड़ी दुख की बात है, मुझे बहुत दुख होता है, लेकिन वो नहीं अभी नहीं चल रहा अभी वो, क्योंकि आपको बताता हूँ जब पिताजी को महाराष्ट्र गवर्नमेंट का बहुत बड़ा सम्मान मिल गया तो वहां के मुख्यमंत्री बोले, विलासराव जी देशमुख, उन्होंने बोल कि बापूजी आप कुछ मांगो आपके बेटे के लिए, आपके संसार के लिए कुछ मांगो। तो बापूजी ने उसी समय सभा में बोला कि देखिए मुझे कुछ आपको देना है तो मुझे कुछ ध्रुपद के लिए दीजिए, कुछ पखावज के लिए दीजिए, तो अगर मुझे मुझसे ही देना चाहते हो तो आप पखावज और ध्रुपद की परंपरा जतन करने के लिए आप कोई ठोस आप उठाइए पर। तो तब उन्होंने बापूजी के कहने पर उन्होंने अंबेजोगाई में ये ध्रुपद केंद्र किया, फिर उस्ताद फरीदुद्दीन डागर साहब ये सब उसमें थे सबको, और यहाँ से कुछ थोड़े कम स्टूडेंट निकल गए, लेकिन बहुत अच्छी तरह से मेरे शागिर्द भी अच्छे कुछ काम कर रहे। लेकिन आपको तो पता है गवर्नमेंट का मामला क्या होता है कुछ नहीं, लेकिन तो अभी तो बंद हुआ है, अभी तो पता नहीं गवर्नमेंट आगे क्या करेगी। अच्छा, और आपको अच्छा, तो पता है मैं तो कुछ जी। अच्छा मुझे तो बड़ी खुशी थी कि शायद चल रहा है अभी। अच्छा ठीक है, कोई नहीं करेंगे बात, कोई ना कोई कोई धागा पेच हिलाएंगे अच्छा? देखेंगे बिल्कुल। तो ठीक है, मैं बहुत ही खुशी हुई। आखिरी में कुछ कहना चाहें, सब लोग आपको नमस्कार अर्ज कर रहे हैं, कई लोग जुड़े हैं और जल्दी मुलाकात होगी ये मेरी आशा है और प्रार्थना भी है परमात्मा के आगे। ओह, द सिग्नल इज गॉन अगेन। वेल मेरी आ गई आवाज, आ गई लाइट आपकी, बड़ी लाइट बंद हो गई क्या? लाइट बंद, आपकी लाइट बंद हो गई क्या? लाइट नहीं चल रही क्या अमित? लाइट चल रहा है क्या? लाइट चला दो, अंधेरा अंधेरा हो गया बहुत ज्यादा। नहीं, और लाइटें चला दीजिए ना, उसको कह दीजिए अमित को, सुन रहा है क्या? यहाँ तो धूप है, धूप। हाँ पर आपका चेहरा डार्क हो गया ना, चेहरा चेहरा जो है चेहरे पे पखावज पे सनशाइन है। ठीक है ठीक है जी, तो ठीक है फिर जल्दी मुलाकात होती है उदा भाई। थैंक यू सो मच आज जुड़े, और फिर हमारी वार्ता जारी रहेगी। ठीक है
जी, और मैं हेलो मैं सभी दर्शकों को भी देख रहे सुन रहे उनको, मैं उनसे मेरी प्रार्थना है कि जो भी कुछ गलती हो गई है ये मेरी गलती है, लेकिन जो कुछ अच्छा हुआ वो मेरे गुरु का, मेरे पिताजी का, उनका बस। और आप लोग मुझे सब यही आशीर्वाद दीजिए कि ये पखावज बस जितना हो सके उतने मेरे पखावज की सेवा हो सके। आपको तो पता है बापूजी का तो बिल्कुल एक फकीर थे, बहुत महात्मा थे, लेकिन मैं इतना बड़ा नहीं हूँ, बस थोड़ी सी कोशिश कर रहा हूँ उनके पद पर चलने के लिए। तो बस, और सबको मेरा प्रणाम, सब लोगों को मेरा सबको हाँ नमस्ते, बहुत और बहुत हमारे खुशी। साहब आ रहे हैं उनको भी बोलो थैंक बोल के। लगाऊंगा हाँ अमित, लाइट जला दो ना, बहुत ज़्यादा पहले मैंने कहा था लाइट जला दो, क्योंकि चेहरा डार्क हो गया सारा, सूरज सिर्फ ना पखावज में पड़ रहा है तो वो इट बिकम्स डिसेप्टिव। दरवाज़ा बंद कर दो सूरज का, उसको बंद कर दें, धूप सिर्फ पखावज में पड़ रही है तो गड़बड़ हो रहा है उसका। हाँ ठीक है ठीक है ठीक है हाँ अभी मच बेटर, हाँ ये बात, पूरा पूरा बंद कर दो, मतलब सूरज ना पड़ने दो, पखावज पे सूरज पड़ रहा है अभी। हाँ That's okay. Okay. इट विल, या इट इज मच बेटर नाउ, यस। तो मुझे लगता है अंतिम बापूजी के कुछ और एक दो प्रण सुनाऊं। बिल्कुल, दैट विल बी वंडरफुल। हाँ सुनाइए, अंत में आप जो हाँ बजाना चाहे बजाइए, फिर समापन करेंगे। हाँ खुल के बजाइए। देखिए ये सुल ताल में है, थोड़ा सा सुल ताल है, हाँ 5 मिनट का। आप तो बड़ा अच्छा सुल ताल तो बड़ा अच्छा बजाते, बड़ी तबीयत से बजाते, मुझे याद है पसंदीदा है तुम्हारा, बिल्कुल। ये एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ, तो ये इसमें पर कथिक टकत गति गन धा कथक धिक टकत गति गन धा कृत तिट धा गति के न धा गति का धा कृत धा धा कृत धा धा कृत धा तिट कथा कर दे दज गई न धा तिट कथा कर दे दज गई न धा तिट कथा कर दे दज गई न धा। देखिए ये कथक धिक टकत गति गन धा कृत तिट धा गति गन धा गति गन कर धा कृत धा धा निधा इसकी निकाल कतक धिक टकत गति गा नगर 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 तक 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 धागे देगी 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 नगर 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 तक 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 देगी तक तक धिरगट तक दिलान ताधा धिरगट तक दिलान ताधा धिरगट तक दिलान ताधा। अंबे जोगाई में दासो पंजी बोल के एक बहुत बड़े पखावजी हुए थे, संत थे, बहुत पुराने हुए, तो उनकी बंदिशी बापूजी ने कुछ बजाई थी। अच्छा तो देखिए धागे देगी देगी धागे देगी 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 नगर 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 तक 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 देखे तक तक देखे तक तक धीरे तक ढिलान ताड़ा धीरे तक ढिलान ताड़ा धीरे तक ढिलान ताड़ा। देखिए ये धातर कटकता, इसमें धातर कटकता धातर कटकता कर धिक कटकता जिन जिन धातर कटकता धाति प्रधान दा धातर कटकता धाति प्रधान दा धातर कटकता धाति प्रधान दा ता धातर कटकता धाति प्रधान दा धातर कटकता धाति प्रधान दा धातर कटकता धाति प्रधान दा ता धातर कटकता धाति प्रधान दा धातर कटकता धाति प्रधान दा धातर कटकता धाति प्रधान दा।
अविभाज्य अंग है पखावज का, स्तुति परण। लेकिन बापूजी ने, मेरे गुरुजी ने, मतलब मैंने सुना ही नहीं उनका कभी स्तुति परण बापूजी का। लेकिन एक बात मैं थोड़ा आपके साथ बताना चाहता हूँ, जो मुझे शेयर करना चाहता हूँ, 1982 की बात है, 1982 जब डॉक्टर प्रेमलता शर्मा संगीत नाटक एकेडमी की चेयरमैन थी, और उसी टाइम वृंदावन में जेसी घेरा में बहुत अच्छे तरह से ध्रुपद समारोह संगीत नाटक एकेडमी करती थी, 1982 की बात है। तो मैं तो छोटा था, बस बापूजी के साथ जाता था। तो एक ध्रुपद समारोह में वृंदावन में ऐसे एक रूम में बैठे थे हम लोग, मैं तो पीछे बैठा था। तो बापूजी थे, उसके बाद राजा छत्रपति थे, पुरुषोत्तम दास जी थे, स्वामी पागलदास जी थे, लक्ष्मीनारायण पवार जी थे, फिर गोपाल दास जी थे, ऐसे सब लोग गुणजन बैठे थे। तो चर्चा चल रही थी पखावज की, तो राजा साहब ने बापूजी को, बुआ साहब बोलते थे सब लोग, तो बोले कि बुआ साहब अब तो परण कुछ आपके परण कुछ जरा ऐसे विशिष्ट होते, कुछ अलग होते, तो आप कुछ परण सुनाइए। खाली पखावज नहीं था, खाली ऐसे बैठे थे। तो बहुत से लोग बोले, पागल दास जी बोले, अरे शंकर बुआ साहब आप एक परण कीजिए, उसमें क्या बात है। तो बापू जी ने एक उसी टाइम एक परण, एक परण बोल दिया। उसके शब्द जो मैंने बोला ना, धाकिट ताकिट, उसी ढंग का वो परण था, और वो था आठ में ऐसा, हाँ ऐसा था, ऐसा था। तो देखो ये शब्द इसमें मैं अभी समर्पण करता हूं। कत्तकिट धके दिगन, धके दिगन धतिन नाना ना, धतिन नाना ना, धा धेत्ता त्रक धेत्ता, त्रक धेत्ता तक धिलान, तक धिलान तक थू थू, तक थू थू नगिन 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 नगिन, दीर्घ तक धा न धा, दीर्घ तक धा न धा, दीर्घ तक धा न धा। तो लय ये थी, ये तारिदम। कत तकिट कत तकिट धागे दिगन, धागे दिगन धातिन नारा धातिन, धा देता त्रक देता, त्रक देता तक धिलान, तक धिलान तक थू थू, तक थू थू नकिन दिन धा न धा, दिन धा न धा, दिन धा न धा। तो बापूजी ने राजा साहब की तरफ देखा और बोले कि राजा साहब आप तो बहुत स्तुति परण हासिल है, तो हमें कुछ परण सुनाई। तो ये परण मैंने पता नहीं थोड़ा सा चेंज हुआ होगा, लेकिन वो प्रसंग के लिए मैं वहां हाजिर था। अच्छा, तो राजा साहब ने उसी समय ये परण पड़ गया, उसको बोलते राणा ये महाराणा प्रताप परण, अभी अभी पुस्तक में मिला है। तो देखे उसी ढंग से देखिए इसके शब्द, कत्तकिट कत्तकिट, यहां से शुरू किया उन्होंने राजा साहब ने, कत्तकिट कत्तकिट धागे दिगन नटततान, नटततान दान बलि मान बलि तेग बलि त्याग बलि भजत निशान धृकृत सही धृकृत देव राजेंद्रपति राजराणा श्री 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 महाराण फतेह सिंह महाबली धर्मराज धर्मकार मृगपति से युद्ध करत करत शिकार खुले चौक धा धागे न धा जन सब करत गान सोच हूँ और बकान शंकर ही धरत ध्यान जीत पका व जब क्या बात है वाह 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 थैंक यू बहुत खुशी अभी मेरे पास है लेकिन आपका मैं बहुत आभार हूँ कहा छोटा सा आपेगा पर वहां रहकर मैं बस ये साधना कर रहा हूँ और आपने मुझे इतने सारे गुणीजनों के
सामने मुझे बैठने का, मुझे सेवा करने का अवसर मिला, पता नहीं क्या गलतियां हुई और क्या हुआ। सबका सबका सौभाग्य है कि हम गुरु तेग बहादुर जी की याद मना रहे हैं और शिंदे बुआ को याद किया, आपसे वार्ता हुई, आपकी जो विनम्रता है उसके सबने दीदार किए, आपने जो सेवा की है अपने गुरु और अपने पिता की उसके बारे में सबने जाना, और मुझे उम्मीद है कि बहु गिनती जो है शिक्षार्थी हैं जो आने वाले समय में इल्म का शौक़ रखते हैं, वो ये वार्ता सुनकर और स्नेह और प्यार के दीदार करके अपने गुरु और अपने विद्या के प्रति मुझे उम्मीद है, आशा है मुझे कि अनेक गुणीजन जो हैं वो पैदा होंगे, इन वार्ताओं से निकलेंगे, प्रेरित होकर बड़े होंगे, फलेंगे फूलेंगे। सो ये तो मेरी आशा है और मैं तो शुक्रगुजार हूँ आपका कि समय निकाला, मेरी विनती कबूल की, मैं तो इस योग्य नहीं पर आपने, आपका प्यार है सदा रहा है, मैं शुक्रगुजार हूँ। थैंक यू, नमस्कार नमस्कार, थैंक यू अमित फॉर योर काइंड हेल्प, नमस्कार। So friends, this is my conversation with Shankar Rashindi Bua, Afrikaankar's son, my very dear brother, like Pandit Udhav Shinde. He's a man of extraordinary humility, as you have seen him now, and a fantastic open hand, you know, the abandon as nowadays it's all very cosmetic, things are all sort of very people are born with a microphone, isn't it? They never explore the fullness of themselves, what is it from the you know, the dynamic range from the most subtle, most refined to the dirgha, to the spread yet equally refined. So I will now start preparing for my third baithak of the day. It is not going to be a routine. It's just today. It's just that people were just available today, and because I was doing starting the second season, so I had to sit in the morning and share a few words and remember Guru Tegh Bahadur and just share the theme of the second baithak, at least. Theme in the sense of at least the one unto whom the second series or second season is dedicated of the Yadanad Varshul Baitak series. My conversation in 1 hour and 4:30 will be with mezzo soprano Tiziana Portoghese. She'll be joining from Bari in Italy. Kindly mark, come and take your tea, grab some, you know, lunch or something, whatever you want to eat. I'll be busy preparing for the next baithak. I think there are some YouTube links, etc., that she would be sharing with us. She sent them, so I have to prepare them, queue them up, so it's a lot of work. And on Monday at 8:30 p.m. India time, 10 a.m. East Coast, joining live from Richmond, Virginia, will be Juliana Soltis. She's a Baroque cellist. That'll be Monday, December 7th, 10 a.m. if you are in on the East Coast, 7 a.m. if you're in the West Coast, Pacific Standard Time, or you add 6 hours, it'll be 6 p.m. Oh, sorry, for 10 and 2 and 4 p.m. In Italy at that time. So this will be on Monday. So I hope you will mark your respective calendars. And I will see you in 1 hour, approximately. Have a wonderful time. Meantime, lots of love. Thank you, one and all. I don't have time now to look at the comments, but I know, I mean, Ramanjit is saying, Wah, kya baat, Pandit Udhav Shindeji. And also your dramatic rendition of the Paranth is wonderful. Absolutely. I think that sums it all. His father was extraordinary. It's just like, birds in full flow, swan up in the skies in full stream. It's absolutely brilliant.
I'll see you all soon. Satkar Tar, Khuda Hafiz, Varjika Khalsa, Varjika Fateh, Namaskar.